अरे बाप रे कितनी गर्मी है। चलो जेब में से कोको कोला को निकाल कर पी लेता हूँ। अरे ये कौन आ रहा है? अरे चिंटू प्लीज मुझे थोड़ी सी कोल्ड ड्रिंक पीने को दो। अरे डोली ये तो बहुत थोड़ा सा है, मैं नहीं दूंगा। रुको मैं चिंटू को अभी बताती हूँ। चलो मैं यहाँ से ईंट को उठा लेती हूँ और जाकर ये गमला को भी उठा लेती हूँ और गमले को ले जाकर यहाँ पर रख देती हूँ और ईंट को उसके आगे रख देती हूँ। अब चिंटू के साथ मजा आएगा। और मैं यहाँ पर जाकर छुप जाती हूँ, चिंटू आ रहा है। अरे वाह कितना टेस्टी कोल्ड ड्रिंक है। अरे अरे क्या हो गया? अरे नहीं मेरी सारी कोल्ड ड्रिंक गिर गई। अच्छा तो ये सब डोली ने किया। अरे बाप रे। अब देखो डोली मैं क्या करता हूँ, इस पाइप को इस गमले में लगाकर कोल्ड ड्रिंक को पी जाऊंगा। मुझसे पंगा। अरे बाप रे ऐसे भी कोल्ड ड्रिंक कोई पीता है क्या? दोस्तों लाइक सब्सक्राइब कर लो।